गाइस, वेलकम टू बैक एक नए वीडियो पर। ये देख रहे हैं ओवर ब्रिज है, रेलवे क्रॉसिंग। गाड़ी का साउंड देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा साउंड करता है यहाँ पे। ओवर ब्रिज झार में हम जा रहे हैं, चल रहे हैं ये जुताई करने। देख सकते हैं रास्ता खराब है, देख सकते हैं ऑफ रोड है। गलत रास्ता में आगे का वेरी डेंजर रोड। ध्यान से गाइस, बच गया। तार ऊपर रख दी। आज खतरनाक रोड से उतारेंगे यहीं पे। उतर जाएगा। तो गाइस देख रहे हैं आप सभी लोग, यहाँ ट्रैक्टर उतरने वाला है। पंडा जी, पंडा जी, कैमरामैन छोटू की ओर से चलना।
वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को सपोर्ट करें दोस्तों। धन्यवाद।